गाड़ी में की भी गेलो जो हमार मासूम दोस्त अपने से गाड़ी बनबै छो। चलो तो आज शुरू से बतबैलो। तो सो गाइस मैं प्रेम कुमार समस्तीपुर बिहार सुबह सुबह उठलिए, चुटकी बजल, एक बार पहुंच गए टेम्पल में पहुंचे के बाद फिर 5 मिनट वेट करे के बाद फिर बस अल तो बस पे बैठली आ चल दिलियो ताजपुर। सवेरे कोचिंग आ गए वेला चल गए थोड़ा चाय पिए, चाय पी लियो हम हमारे दोस्त सब गोटा चाय पी लियो। पिए के बाद मन तक आ गए के बाद फिर चल गए कोचिंग। बाद 12 बजे कोचिंग के छुट्टी भेल के बाद छुट्टी में हम आ गए बनाना शेक पिए। अकेले थोड़ी पीबो, सबके लेके ना अब सबके बनाना शेक पिए लियो। पूरा बनाना शेक खत्म कर दे के बाद आ गए बस पर दिखा दे चाचा लीडो छक्का जैसे देखते उसके आ गए घरे खाना खा लियो। तरह से मिलो कल के ब्लॉग में हो सकलो तो फॉलो कर लिया, लाइक भी कर दिया।